हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो जैसे कि मैंने कल अपने येलो पैरेट को 3 फीट टैंक में ऐड किया था, जो कि एक अपने मॉन्स्टर एक्वेरियम में था। और वो जहाँ पे उसको ऐड किया है ना 3 फीट टैंक में, उसी के बिल्कुल पास में अपना ये रेड पैरेट है, जो कि कितना एक्टिव है आप देख सकते हैं। और बहुत अग्रेसिव है ये, और जो कि फ़ीमेल है। और उसमें येलो पैरेट में जो है सो एक मेल है। तो मैं सोच रहा था दोनों की ब्रीड करा दे, बट ये थोड़ा साइज़ में बड़ा है तो थोड़ा डर लग रहा है। तो देखते हैं